मेरे को पुराने वाला टाइम याद आ रहा है, सर्दियों वाला। और सर्दियाँ वो आईफोन ढूंढने के पास किसके फोन से बना रहा था? पापा मम्मी का शादी है। अरे और भैया इसमें नया था प्रेस होने वाला भी गिरेगा है, दूसरा था क्या वो? प्रेस होने वाला तो उधर है। 3 मिनट की बनने 4 मिनट की। इस घर में काम पे नहीं है, मुझे बता दिए, मैं आ जाऊँगा 10 मिनट दुकान के साथ। रात में बैठ रहेंगे, चोर आके निकाल के जब अगर ले जाएंगे ना, ले जाएंगे तो मैं देखूँगा अपने को। यहाँ तो पे तो सारे में बुला लेते हैं, यहाँ से सारे मिल के तो बता देते हैं। वो बीच में जीना था यार, हम जोड़ेगा ये नहीं ऊपर वाला डबल रूम बनाता ना अपना घर। डबल रूम कील भी साफ दिख रहा था, पिलर नहीं लगा। यार तेरे गेट निकलवा देते हैं 2 दिन पहले। पता है कि किसी काम के नहीं है। अबे क्या तू वीडियो क्या बना रहा है? ऐसी मतलब आपने मेरे सर पे हाथ मार रखा है। इसका खर्चा नहीं बनाई। सही बता रहा हूँ भाई, हमारे लोग भी एकदम इकट्ठा करना पड़ा, सब ले गए थे हमारा भी। आगे का कितना है ना? आगे कितना किलो का होगा क्या आगे का? क्या बुलडोजर का? क्यों? अपने सर पर रखवा ले उसके बाद। कैमरा टिकट मसाला पूरी जैसी ही पलट रहा है, एक उसका पैर बचा रहे पूरी निकल जाती है। अरे सजा दे दी कि किसी का हाथ पता पूरी जैसी ही पलट रहा है, उसका हाथ अगर निकल साइड हो। क्यों? थोड़ा सा साइड हो जाए, मुझे भी बनानी है। इधर से बना रहे हैं। याद भी अच्छा आ रहा है। प्रेम शंकर को देखा?